Okay. Am I audible? Yes. Yes, sir. Okay. So हम लोग फिर से स्टार्ट करते हैं, लेकिन पहले एक फॉर्मूला पूछता हूँ. मुर्तजा, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर रिजल्टेंट इन पैरेललोग्राम लॉ? R equals to root P square plus Q square plus 2PQ cos theta. Lovely. Roshni, what is the formula for direction of resultant tan alpha? Formula, Roshni? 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 Tan alpha is equal to sin theta cos theta. Jor se bolo. tan alpha equal to q sin theta upon p plus q cos theta. ऐसा आंसर देने का. ओके, तो हम लोग सिर्फ अफीफ के सवाल पे आते हैं कि अफीफ एक दिन मेरे कैबिन में आके दरवाजा खटखटाया और मुझसे क्या सवाल किया था उसने? मुझसे क्या सवाल किया था? कोनिन कुरेशी, कौन है सर? कि अगर दो से ज्यादा वेक्टर होंगे तो ट्रायंगुलर लॉ कैसे और पैरेललोग्राम लॉ कैसे अप्लाई करेंगे, रिजल्टेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे, रिजल्टेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे? क्योंकि ट्रायंगुलर लॉ में आपने दो वेक्टर सीखा है, पैरेललोग्राम लॉ में आपने दो वेक्टर सीखा है, दो से ज्यादा होंगे तो क्या? तो मैं आपको बताता हूँ क्या करते हैं. सपोज दिस इज फर्स्ट, दिस इज सेकेंड वेक्टर ए टू बार, दिस इज थर्ड वेक्टर ए थ्री बार, this is fourth vector a4 bar and let us say this is fifth vector a5 bar. humko bole sir ye panch ka humko resultant find out karna hai, to aap question karenge, usne pucha question karenge, so there is a law called polygon. what it states, you know, if a number of vectors of the same type, of the same type, number yani abhi koi bhi number ho sakta hai, are represented in magnitude and direction such that every next vector is drawn from the end of the previous vector. Every next vector is drawn from the end of the previous vector. Let us say A1 is the previous vector. So ye maine previous vector draw kiya, let us say A1. From the end of this, I'll draw A2. Go on doing like this till the last vector is reached. So iske baad kya draw karu? A3. Then A4, then A5. To form an incomplete polygon. Do you agree this polygon is complete or incomplete? Incomplete, na? Dekho, A1, A2, A3, A4, A5, A side being missing hai. Then the line joining the beginning of the first vector to the end of the last vector gives the resultant vector in magnitude and direction. This is what is polygon law. एक बार फिर से बोलता हूं, इफ अ नंबर ऑफ वेक्टर्स ऑफ द सेम टाइप आर रिप्रेजेंटेड इन ऑफ द सेम टाइप आर रिप्रेजेंटेड इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन सच दैट एवरी नेक्स्ट वेक्टर इज ड्रॉन फ्रॉम द एंड ऑफ द प्रीवियस वेक्टर, एवरी नेक्स्ट वेक्टर इज ड्रॉन फ्रॉम द एंड ऑफ द प्रीवियस वेक्टर, नेक्स्ट वेक्टर फ्रॉम द एंड ऑफ द प्रीवियस वेक्टर, टू फॉर्म एन इनकम्प्लीट पॉलीगन, क्योंकि लास्ट साइड बची है ना, टू फॉर्म एन इनकम्प्लीट polygon. Then the line joining the beginning of the first vector to the end of the last vector gives the resultant vector in what and what? In magnitude and direction. In magnitude and direction. If a number of vectors of the same type are represented in magnitude and direction such that every next vector is drawn from the end of the previous vector, every next vector is drawn from the end of the previous vector, to form an incomplete what, tell me? Incomplete polygon. That is right, incomplete polygon. Then the line joining the beginning of the first vector to the end of the last vector gives the resultant vector in magnitude and direction. ओके, मैं डिक्टेट करता हूं, लिखना चालू करो. ऐसा लिखो, इफ अ नंबर ऑफ वेक्टर्स ऑफ द सेम टाइप, इफ अ नंबर ऑफ वेक्टर्स ऑफ द सेम टाइप आर रिप्रेजेंटेड
in magnitude and direction are represented in magnitude and direction such that every next vector is drawn from the end of the previous vector. To form an incomplete polygon. Then the line joining. The beginning of the first vector. To form an incomplete polygon. Then the line joining. The beginning of the first vector. And end of the last vector gives resultant vector in magnitude and direction. ऐसा बनाओ ये एक ऊपर बना दो ये गिवन वेक्टर्स और फिर पॉलीगन और फिर लिखो और खाली ये ध्यान रखना जानो इंग्लिश ज्यादा लगने चाहिए कि ये ना क्या लगना चाहिए कि एवन एवन पैरेलल होनी चाहिए एक दूसरे के मतलब उतनी लेंथ उतना ही है मैंने कोशिश किया है लगभग ऐसा दिखाने का तो जिससे वैसे ही आप भी दिखाइए पहले इतना बनाओ फटाफट झट्टी पट्टी बनाओ यस हो गया कॉपी मार लिया अब आपको है ना ये बताऊंगा कि पॉलीगन लॉ इज नथिंग बट ट्रायंगल लॉ बार बार ट्रायंगल लॉ अप्लाई कर रहे हैं कॉपी कर लिया हो तो मुझे बताओ आगे एक्सप्लेनेशन दो खाली सर आलोक कॉपी मारा यस सर श्योर ओके मुर्तजा कॉपी मारा Yes, sir. Amaz. Yes, sir. Okay, अब देखो यार, इधर देखो।
What was triangle law? Two vectors ki apply hota tha. Ye aur ye. Ye first vector, ye second vector. From the end of the first vector, I have drawn the second. Line joining the beginning of the first vector to the end of the second vector gives the resultant vector. मतलब ये क्या होगा? इसका नाम क्या लिखूं? Anybody can tell me? What name I should write here? ये a1 bar है, ये a2 bar है. This must be what? Anybody? a1 plus a2. That's lovely answer. Who is that? Conan. Who? Conan. Lovely answer. बहुत अच्छा answer Conan. अब है ना? a1 plus a2 को एक vector मानो और a3 को दूसरा vector मानो. So tell me if I line join the beginning of the first vector to the end of the second, iska naam kya do? Bolo. Your first vector is second vector. So what must be this? A plus A, A1 plus A3. A1 plus A2 plus A3. A1 bar plus A2 bar plus A3 bar. Phir bhi agle ko mujhe batao, ye kya hoga ye? Triangle law. First vector, second vector. And line joining the beginning of the first to the end of the second. Kya naam do iska? A1 plus A2 plus A3 plus A4. A1 bar plus A2 bar plus A3 bar plus A4 bar. अब मुझे बताओ, ये first vector और second vector, इसका नाम क्या दूँ? आठ बार का? क्या नाम दूँ इसका? This plus this क्या नाम दूँ? A1 bar plus A2 bar plus A3 bar plus A4 bar. Plus A5 bar, class. This is the resultant. Actually, we have applied triangle law in succession. एक एक करके triangle law लगाते लगाते ultimately हमको resultant मिल जाता है. I hope it's clear to everyone. Every one of you. समझे रहें कि नहीं? बच्चे लोग ये भी ड्रॉ कर दो अंदर डायग्राम में. इससे हम मिटा दूं इसको मिटा दूं. डियर स्टूडेंट्स ये मिटा दूं. उष्णा उष्मा Yes, sir. Uchna, mitao isko? Yes, sir. Done. Good. Okay, now, hum log thoda problem karenge, jo ki useful hai for parallelogram law. Formula main likh ke rakhta hu. Ya top pe formula likhta hu. R equal to, dikh raha hai na? Root of p square plus q square plus 2pq cos theta and tan alpha equal to q sin theta upon p plus q cos theta. Alright, अभी हम लोग problem लिखेंगे, फिर उसका data लिखेंगे, required लिखेंगे और solution लिखेंगे. यहाँ पे data given thing. Alright, फिर हम लोग लिखेंगे required और फिर करेंगे हम लोग solution. डेटा चलो मैं प्रॉब्लम डिटेक्ट करता हूं. लिखना चालू करो सभी लोग. लिखना चालू करो प्रॉब्लम नंबर वन इज बेस्ड ऑन पैरेललोग्राम लॉ ऑफ वेक्टर्स. ऑलराइट ये रहा आपके सामने प्रॉब्लम. लिखो लिखते जाओ. द मैग्नीट्यूड ऑफ टू फोर्सेस. रिमेंबर फोर्स इज अ वेक्टर. द मैग्नीट्यूड ऑफ टू फोर्सेस are in the ratio 5 to 3 are in the ratio 5 to 3 full stop. The resultant of two forces is 70 newton. Resultant of the two forces is 70 newton. Full stop. If the angle between the two vectors is 60 degrees, if the angle between the two vectors is 60 degrees, calculate the magnitude of each force.
calculate the magnitude of each force. Calculate the magnitude of each force. मैं प्रॉब्लम बता रहा हूँ, आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, आई एम गोइंग टू आस्क. दो फोर्स थे, दोनों का रेशियो था 5:3. फिर उनका जो रिजल्टेंट था उसकी वैल्यू 70 न्यूटन. दोनों के बीच में एंगल था 60 डिग्री. तो लोग बोलते हैं दो फोर्स की वैल्यू क्या होगी. बर्गेश प्रॉब्लम बता. बर्गेश यस सर. सर दो वेक्टर थे उनका रेशियो उनका रेशियो 5:3 था और उसका जो रिजल्टेंट वेक्टर था उसका 470 था सर. तो हमको दोनों का एंगल फाइंड नहीं, उन दोनों का एंगल 60 डिग्री था. हमें मैग्नीट्यूड ऑफ बोथ द वेक्टर फाइंड करना. दैट इज राइट. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. तो टेल मी 5:3 में मैं क्या लिखूं, लेफ्ट साइड में क्या लिखूं, यहां क्या लिखूं, व्हाट अपॉन व्हाट इज 5/3. Sir, F1 upon F2. F1 upon F2 ki bade if I write one is P and other is Q. I can write or F1 F2 bhi chalega. Then you have to find F1. You, all of you want F1 F2? I have no problem. P ke badle F1, Q ke badle F2. All of you want that? Are ek jan do. Jitu? F1 F2 ya yes, PQ, sir. Whatever you want. F1 F2. F1 F2. Chalo. F1. अपॉन F2 5/3. दोनों के बीच में एंगल 60 डिग्री है तो यहाँ पे क्या लिखूं बेटा, लेफ्ट हैंड साइड पे ये सिंबल क्या दूं, रिजल्टेंट तो 70 न्यूटन क्या दूं, थीटा. थीटा वे टू फाइंड मैग्नीट्यूड ऑफ टू फोर्सेस यानी F1 और F2 हमें ढूंढ के दुनिया को दिखाना है. ऑलराइट, रिमेंबर यहाँ पे P के बदले F1 होगा, Q के बदले F2 होगा. तो हमारा फॉर्मूला आर का क्या होगा बताओ, क्या लिखो, एनीबडी कैन टेल मी इन टर्म्स ऑफ F1 F2. बोलो बोलो क्या लिखो फॉर्मूला. पी और क्यू नहीं लिखना है, F1 F2 लिखना है. तो क्या लिखूं, F1 स्क्वायर प्लस F2 स्क्वायर प्लस 2 F1 into F2 cos theta. दैट्स लवली आंसर, बहुत अच्छा आंसर है बच्चे. ऑलराइट, अब मुझे बताओ, मुझे बताओ व्हाट इज F1 बाय F2. F1 अपॉन F2 इक्वल टू 5/3 और देयरफॉर कह रहे हैं 3F1 इक्वल टू 5F2 क्रॉस मल्टीप्लाई और देयरफॉर कह रहे हैं F2 इक्वल टू 3/5F1 और देयरफॉर कह रहे हैं F2 इक्वल टू व्हाट इज 3/5, 5×30 तो 0.6. All right. इसको सपोज हम इक्वेशन 1 कह देते हैं और इसे हम इक्वेशन 2 कह देते हैं. तो कह रहे हैं सब्स्टिट्यूट 2 in 1. आर के बदले कितना लिखूंगा, 70. F1 के बदले F1 स्क्वायर, F2 के बदले 0.6 F1 का स्क्वायर प्लस 2 into F1, F2 के बदले 0.6 ऑफ F1 cos 60. अच्छा कोई मुझे बताएगा cos 60 कितना होता है, cos 60 कितना होता है, cos 60 की वैल्यू क्या है. अरे यार बोलो ना भाई, 1/2 cos 60 1/2. हाँ दैट इज राइट. तो कितना टाइम लगा दे तुम लोग यार, परेशान करते हो, परेशान. रूट ऑफ 0.6 का स्क्वायर कितना, 0.36 प्लस 2 into F1 स्क्वायर इनटू 0.6 इनटू 1/2. दिस 2 and 2 गेट्स 2, देयरफॉर 70 इक्वल टू रूट ऑफ F1 स्क्वायर प्लस 0.36 F1 स्क्वायर प्लस 0.6 F1 square and that is nothing but root of 1.96 F1 square or therefore I can say 70 equal to F1 into root of 1.9.
कोई किसी को पता है 1.96 का रूट कितना होता है? ओरल है, ओरल 1.96 का रूट क्या होगा? है कोई जो बता सकता है मुझको? 14 का स्क्वायर कितना होता है? 14 का स्क्वायर 1.96 and therefore F1 will be equal to 70 upon 1.4 yani 50 14 50 70 and F2 is 0.6 F1 yani 0.6 into 50 yani F2 equal to 30. ye raha answer aapke samne. F1 की वैल्यू है 50 न्यूटन, F2 की वैल्यू है 30 न्यूटन. ये रहा F1, ये रहा F2. It is so simple, very easy. कॉपी कर लो, फिर मैं एक बार रूलर मारता हूं. मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूं क्या? Vidhi, am I going a bit faster? Vidhi? No, sir. और किसी को मैं फिर भी रिपीट करता हूँ, ऐसा रूलर मार रहा हूँ. और फिर क्वेश्चन है तो मैंने तो बिंदास बोला है, बिंदास क्वेश्चन पूछो. ओके, देखो एक बार फिर से हमको रेशियो देता है दो फोर्सेस का. तो पब्लिक डिमांड पे मैंने पी और क्यू के बदले F1 बाय F2 लिया. रिजल्टेंट दिया था, एंगल बिटवीन द टू फोर्सेस दिया था, एंगल टू फाइंड द टू फोर्स. तो सबसे पहले फॉर्मूला जो कि आप सभी को पता है, F1 by F2 is pi by 3, therefore 3 F1 equal to pi F2. So F2 will be 3 by 5 of F1. 3 by 5 पांच चक्का थी, तो F2 is 0.6 F1. इसको हम सब्स्टिट्यूट करे देते हैं इक्वेशन नंबर 1 में और R की वैल्यू लिखे देते हैं 70. तो दिस इज 70 रूट ऑफ F1 स्क्वायर. F2 के बदले 0.6 F1, तो 0.6 F1 का स्क्वायर प्लस 2 F1, F2 के बदले फिर से 0.6 F1, cos थीटा 60 दिख गया, तो 60 लिखा. 70 को रूट ऑफ F1 स्क्वायर, 0.36 F1 स्क्वायर प्लस 2 cos 60 का, हां फॉर इट टू डू दैट्स 2, तो F1 स्क्वायर इनटू 0.6, तो ये सब ऐड किया तो रूट ऑफ 1.96 F1 स्क्वायर आया. F1 बार रूट ऑफ 1.96 इज 1.4, 70 बाय 1.4 इज 50 एंड F2 0.6 F1 यानी 0.6 इनटू 50 5 30 newton. There you are. बात समझ में आई क्या सभी को? Yes, sir. Okay, अब हम चलते हैं अगले प्रॉब्लम की ओर. अगला प्रॉब्लम ये था आपके सामने. लिखो ये प्रॉब्लम है ना, आप थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो प्रॉब्लम से वेरी सिंपल, यू शुड नो द फॉर्मूले. फिर सिंपल सब्स्टिट्यूशन है, थोड़ा मैथ्स अच्छा होना चाहिए, मैथमेटिकल मिस्टेक्स नहीं होती हो सके. ओके, अगला प्रॉब्लम लिखिए. लिखो, बहुत बढ़िया प्रॉब्लम है, ऐसे लिखो द रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स 3p and 2p is r. Resultant of two vectors 3p and 2p is r. Full stop. If the first vector is doubled, comma. The resultant vector is also doubled. If the first vector is doubled, comma, the resultant vector is also doubled. Oh, find the angle between the vectors. Find the angle between the vectors. अब मैं प्रॉब्लम बता रहा हूं. आई एम गोइंग टू आस्क यू व्हाट द प्रॉब्लम इज.
सॉल्यूशन में नहीं एक्सपेक्ट करूंगा, लेकिन प्रॉब्लम क्या है वो आपको बताना पड़ेगा। देखो सिचुएशन ऐसी है, मैं ऐसा टेबल बना लेता हूँ, ये फर्स्ट वेक्टर इज पी सपोज, सेकेंड वेक्टर इज क्यू, एंगल पता नहीं कुछ बोला नहीं, तो एंगल इज थीटा, रिजल्टेंट इज आर, दिख रहा है ना सबको? हाँ, देयर आर टू केसेस, फर्स्ट केस एंड सेकेंड केस, ऐसे दो केसेस दिए हमको। आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, आई एम गोइंग टू आस्क ऑल्सो, ध्यान रखना मुझे आंसर चाहिए। वो लोग बोलते हैं फर्स्ट वेक्टर वॉज 3p, सेकेंड वेक्टर वॉज 2p, रिजल्टेंट वॉज r, एंड द एंगल बिटवीन देम वाज थीटा, पता नहीं। फिर वो लोग बोलते हैं फर्स्ट वेक्टर इज डबल्ड, यार पहला वेक्टर डबल किया तो 3p के बदले 6p हो गया, रिजल्टेंट ऑल्सो गेट डबल। अब इसके बारे में उसके बारे में कुछ नहीं बोला, मतलब दे मस्ट बी सेम, कुछ बोला ही नहीं उनके बारे में, तो बेचारा क्यू टू पी रहता है और थीटा थीटा ही रहता है। लोग बोलते हैं विद दिस आइडिया फाइंड द एंगल बिटवीन द टू वेक्टर्स, फाइंड द एंगल बिटवीन द टू वेक्टर्स। टेल मी द सिचुएशन क्लियर, प्रॉब्लम समझ में आया? मुझे कौन बताएगा प्रॉब्लम? लेट मी आस्क रोशनी, मुझे प्रॉब्लम बता बेटा। रोशनी बोलो प्रॉब्लम बताओ। हाँ, देयर आर टू वेक्टर्स, बोलो। There were two vectors in which the first vector has the force of pt, theta is not given and the resultant was given as r, and the second vector is twice the double, is double the first vector, which अरे बाप रे, कुछ समझ नहीं आ रहा है मेरे को। चलो मैं बताता हूँ। There were two vectors 3p and 2p and resultant was r. First vector is doubled. Resultant also is doubled. With this idea, we have to find what must be the angle between the two vectors. What is the angle between the two vectors? अब सुनो, हमारा formula क्या है? R equal to क्या formula? Root of. और इस बार ऐसा करते हैं हम लोग है ना, R square कर देते हैं. Actually, R से भी आएगा answer, लेकिन I prefer R square. R square equal to क्या है? करें से P square. प्लस क्यू स्क्वायर प्लस टू पी के रूट हट जाएगा। तो फॉर फर्स्ट केस क्या लिखूं? आर स्क्वायर के बदले आर स्क्वायर, पी स्क्वायर के बदले थ्री पी का स्क्वायर, क्यू स्क्वायर के बदले टू पी का स्क्वायर, प्लस टू इंटू थ्री पी इंटू टू पी इंटू कोस थीटा, और देयरफॉर आर स्क्वायर इक्वल टू नाइन पी स्क्वायर प्लस फोर पी स्क्वायर प्लस तीन दूनी छह दूनी बारह, 12p square cos theta, or therefore r square equal to 13p square plus 12p square cos theta, and therefore r square equal to p square, हमने common लिया तो 13 plus 12 cos theta, equation number one. One copying along with me, and then for second case. ये वाले किसके लिए? अपने आप लिखो। चलो मैं देखता हूँ कितने लोग लिखते हैं ऐसी स्टाइल में, इसी स्टाइल में, क्योंकि कॉपी मारना बहुत आसान है। पहले इतना कॉपी करके अपने आप इस इक्वेशन में आपको ये सेकेंड वैल्यू कंडीशन डालनी है, मतलब आर के बदले टू आर लिखना है। कौन बतावेगा? हाँ बोलो, हाँ देखो आप तक करता हूं, कितने लोगों ने लिखा है? इधर क्या लिखूं? एनीवन आस्क करता है, यहां पे क्या लिखूं?
सर 2r2 दैट इज राइट 2r का होल स्क्वायर है या 4r2 डायरेक्टली लिखो इक्वल टू 6p का स्क्वायर प्लस 2p का स्क्वायर प्लस 2 टाइम्स 6p इनटू 2p इनटू cos थीटा 4r2 36 2 4 36 और 4 40 40p2 6 2 12 2 24 24p2 cos theta therefore 4r2 equal to I take p square common अंदर आएगा 40 plus 20 अरे एक और चांस है अपने को 4 उड़ाने का इधर से actually 4 भी common ले सकता था मैं तो therefore 4r2 equal to 10 plus 4 sin 24 6 cos theta therefore 4 gets cancelled and therefore r2 equal to p square into 10 plus 6 cos theta equation number 2 anybody can tell me what will we do equation number 2 now what to do who will tell me now Anybody who can tell me, sir, aap abhi ye karo. Can help so kaun hai jo bata hai? That is right. Who was that? Kiski awaaz thi wo? Sir, Vidhi. Kiski? Vidhi. Vidhi. Very good, Vidhi. Vidhi, you are my favorite. Equation 1 and equal to equation 2. Because, dekho, equation 1 ki left hand side r square. Equation 2 ki left hand side r square. And therefore, yeah. Therefore, can I say p square into 30 plus 12 cos theta equal to p square into 10 plus 6 cos theta. P square cancel. Therefore, 13 minus 10 equal to 6 cos theta minus 12 cos theta. That is 3. Equal to minus 6 cos theta or therefore cos theta equal to minus 1 by 2 hai koi theta ka answer dene wala cos theta minus half kab hota hai mujhe yaad hi nahi aa raha hai 120 degree lovely answer therefore theta is 120 matlab angle mil gaya humko theta ki zarurat thi थीटा को हमने ढूंढ के बता दिया थीटा डिफिकल्ट नहीं है नेक्स्ट लेक्चर किसका है हाँ सर नेक्स्ट लेक्चर कौन सा है नेक्स्ट लेक्चर मैथ्स का है मैथ्स का एमके सर इज देयर एनी लेक्चर आफ्टर द टेस्ट टुमारो After the test, I think V and Miss will keep some lecture. मैं आज वो 11:30 को शायद लेंगी वो दोन lecture. क्यों क्या हुआ? 99% से will take. Sir, मैं नहीं रहूँगा कल. हाँ? Sir, कल मैं नहीं रहूँगा कल पूरा दिन बाहर हूँ अरे बाहर मत जाओ अभी बहुत और कोरोना फैल रहा है बाहर मत जाओ घर के. Sunday है sir. हाँ संडे तो बहुत अच्छी बात है इसलिए घर के अंदर ही रहो बाहर मत निकलो भार्गेश ओ भार्गेश यस सर बाहर मत जाओ कोरोना फैला हुआ है बाहर इंतजार कर रहा है कोरोना तुम्हारा कि कब भार्गेश निकले अरे शादी कर लेगा नहीं जाओगे तो भी हो जाएगी ओ भार्गेश मत जाओ पढ़ाई करो डॉक्टर बनना है ना भार्गेश डॉक्टर बनना है ना अरे भार्गेश तो थोड़ी बहुत ये अवॉइड करना पड़ेगा सोशल डिस्टेंस मेंटेन करो क्योंकि एक प्रॉब्लम में होमवर्क दे रहा हूँ एक बार रूलर मार दूँ ना बच्चे लोग यू वांट मी टू पुट रूलर बोलो ना यार यस और नो नो सर समझा तुमको नहीं समझा मार्च एक और बार समझा दो
चलो ठीक है, देखो ये प्रॉब्लम समझ में आ गया था, मैंने ये फॉर्मूला अप्लाई किया पहले कंडीशन के लिए, यानी किस केस के लिए, आर स्क्वायर जो आ रही था तो आर स्क्वायर, पी के बदले थ्री पी, क्यू के बदले थ्री टू पी, टू इंटू थ्री पी इंटू टू पी क्यू कॉस थीटा, टू इंटू थ्री पी इंटू टू पी कॉस थीटा, तो आर स्क्वायर इक्वल टू 90 स्क्वायर प्लस 40 स्क्वायर प्लस 12 पी स्क्वायर, नौ और चार 13, 13 पी स्क्वायर प्लस 12 पी स्क्वायर, फिर पी स्क्वायर मैंने कॉमन लिया, मुझे कोलन बोली कि सर इक्वेशन वन की लेफ्ट हैंड साइड भी आर स्क्वायर है, टू की, तो इक्वेट वन एंड टू, कोलन वाज गुड, तो इक्वेशन वन इक्वल टू इक्वेशन टू, तो ये इक्वल टू ये, तो पी स्क्वायर गेट कैंसिल, फिर मैथमेटिक्स रीअरेंजमेंट cos theta आया माइनस हाफ, that means theta is 120 degrees. एक प्रॉब्लम होमवर्क के लिए लिखो, ये बहुत बढ़िया प्रॉब्लम है, मैं देखना चाहता हूँ कितने लोगों को आवत है, लिखो लिखो, P and 2P are two forces, P and 2P are two forces acting on a particle. Full stop. When the first force is increased by, अरे जल्दी लिखो, टाइम बहुत कम है. When the first force is increased by 20 kg weight, and the second force is doubled. Comma, the direction of resultant force remains unchanged. Direction of resultant force remains unchanged. मतलब alpha remains unchanged. मैं hint दे रहा हूँ. Direction of resultant force remains unchanged. Full stop. Find capital P. Capital मत लिखना. Find P. Answer भी दे देता हूँ. 20 kg weight. Answer आपको. मैनिपुलेशन नहीं कर रहे हैं, आपको समझ के आंसर निकल रहे हैं, 20 किलो आता है कि नहीं, प्रॉब्लम पढ़ के बता जल्दी, आलोक प्रॉब्लम पढ़ के बता, आलोक सर उसका नेट सही नहीं है, अरे यार कैसे पता चलता है तुम लोग को, चल मास टू पढ़ के बता जल्दी, एक मिनट से भी कम वक्त है, P and 2P are two forces active on a particle when the first force is increased by 20 kg weight and the second force is doubled, the direction of resultant force remains unchanged, find P. Very nice, answer क्या है? Answer? 20 kg weight. That is right, 20 kg weight. तो मेरे ख्याल से आज मैं इतना नहीं पहला, any moment this can go off.